ओए होए होए, बहुत ही जालिम साउंड है। मैं कहता हूँ शान भाई बताओ कैसा साउंड है। बहुत ही हैवी साउंड आया, ऐसा लग रहा है जैसे सिलेंसर लगा ही नहीं हुआ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू आवर न्यू व्लॉग। आज हम आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने लगे हैं जिसके आपने बड़ी बड़ी ऐड सुनी होनी है, टिकटॉक पे तरह तरह की देखी होनी है, यूट्यूबर की वीडियोस देखी होनी है। ये भैया आज आपको उसका इंट्रो करवाएंगे। शान भाई अपने हैं जो सी हमने जी मंगाई है ऑटो ट्रांसफॉर्म से। हमें 700 रुपये में पड़ी है, जिसका साउंड साढ़े गला समझ रहे हो। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। है ये भैया आपको अस्सी रेसे मार के पटाखे निकाल के दिखाएंगे जी। चलो जी अनबॉक्सिंग करें। शाम भाई पकड़ा मैं ये है जी वो चीज़ पास हो जी। देख सकते हैं बहुत ख़तरनाक चीज़ है। इसका साउंड ऐसा है दुनिया तबाह। आओ जी, अब आपको इसका पहले खाली का साउंड सुनाते हैं गाड़ी का, ठीक है। उसके बाद फिर आपको लगा के दिखाएंगे। कल शान जा मारते हैं। देख लिया जी आपने ये साउंड। अब आपको ये लगाने के बाद दिखाते हैं। पकड़िए जान भाई। बहुत अच्छे तरीके से बात कर पा रहे हो? चल आजा भाई। को पैसा बर्बाद बहन चोद। हाँ जी, तो आपने देख लिया होगा कोई साउंड नहीं है इस चीज़ का, ठीक है। इस चीज़ पे अपने आप पैसे बर्बाद ना करें। हमें तो बहुत बड़ा हाथ हो गया ये शान भाई को भी हुआ है। कितना भी हुआ है देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हाथ हो गया हमें। इसके ऊपर आप अपने पैसे बर्बाद कर रहे हैं। यही जो 700-800 रुपये आपने इस पर लगाना है, वही 700-800 रुपये में आप शवार में खाएँ, बोतल शतल पिए, ज़िंदगी इंजॉय करें हैं। ये शान भाई को मैंने कहा था नहीं मंगवाते। शान कहता भाई स्ट्रेट पाइप जैसा साउंड आएगा। मैं कहा चलो आप सबसे अब यही अपील है, कोई इस तरह के अपने पैसे बर्बाद ना करें। ऐसे इन्होंने यूट्यूब पे दिया है, टिकटॉक पे दिया है कि बहुत साउंड है, कोई साउंड नहीं है। इंशाल्लाह अब आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, साथ ऐप करवाएंगे अपनी।